जानवरों को नहीं पता है ना खाना के लिए पैसा लगता है, उनको पता चल जाता तो वो भी कमा लेते सब। सही बताते हैं, बहुत खुददार होते हैं जानवर। आप गौर कीजिएगा, मान के चलिए आपके यहाँ से गाय जा रही है ना, एक दुकानदार अगर मार के भगा देगा और दूसरा दुकानदार उसको खाना देगा ना, 2-4 दिन बाद गाय उस दुकानवा पे नहीं रुकेगी, वो जहाँ खाना देता है वहां रुक के चल गएगी खा के यहाँ पे।